ओके जी। अभी जो है ना काज़ेज़ ऑफ इन्फ्लेमेशन में नेक्रोसिस की मैं वजह बता रहा हूँ। इसके अंदर वो कह रहा है हमारे पास हाइपॉक्सिया हो सकता है, ठीक है? ऑक्सीजन की कमी हो सकती है। नंबर सेकंड पे हमारे पास कह रहा है कोई इस्कीमिया हो सकता है, ठीक है? या फिर ब्लड ब्लड की कमी, कोई भी फिज़िकल ट्रॉमा जो होता है ना वो नेक्रोसिस की वजह बन सकता है, या फिर कोई हमारे पास जो केमिकल एजेंट है ना, ठीक है? वो उसकी जो है ना वो नेक्रोसिस की वजह, फिज़िकल, केमिकल, इस्कीमिया या हाइपॉक्सिया, O2 कम, खून कम, फिज़िकल, या किसी ने डंडा मार दिया, ठीक है? या फिर कोई केमिकल फेंक दिया। वो क्या करेंगे? वो ट्रिगर करेंगे किस चीज़ को? ट्रिगर करेंगे किसको? मीडिएटर्स जो भी है ना उनको रिलीज़ करवाने में, ठीक है? जो मीडिएटर्स हैं उनकी रिलीज़ में ट्रिगर करेंगे, जो कि इन्फ्लामेशन काजिंग होती है, ठीक है? इन्फ्लामेशन का मेन काज है ये वाले। तो एक हमारे पास हो गया कोई भी इन्फेक्शन। नंबर सेकंड पे हमने डिस्कस कर लिया नेक्रोसिस हो गया। नंबर थर्ड पे वो क्या कह रहा है कि जो हमारे पास इन्फ्लामेशन की काज है ना वो कौन कौन सी हो सकती है? वो हमारे पास कह रहा है कि थर्ड पे कोई भी फॉरेन बॉडी जो है ना वो हमारे पास बॉडी के अंदर आ जाए, ठीक है? फॉरेन बॉडी जो है ना, जिस तरह कोई कील वगैरह चुभ गई या कुछ भी हो जाए जो कि इरिटेशन पैदा करे ना बॉडी के अंदर, वो इन्फ्लामेशन करवा देगी। इसके अंदर उसने एग्जांपल दी है कुछ यूरेट क्रिस्टल की, ठीक है? बुक के अंदर उसने बाकायदा यूरेट क्रिस्टल का नाम लिखा हुआ है, यूरेट क्रिस्टल या फिर कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल, ठीक है? कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल जो होता है ना वो हमारे पास है। ये एक बात। नंबर फोर्थ पे वो काज एक बड़ी अहम उसने बताई है, वो है इम्यून रिएक्शन, ठीक है? कभी कभी कुछ लोगों का इम्यून रिएक्शन होती है जो कि इन्फ्लामेशन की काज बन जाती है। क्या होता है ऑटो इम्यून डिजीज़ में? क्या होता है बेसिकली? आपको याद होगा यार, अब बच्चों वाली बात है, मैं जहाँ बताता हूँ मुझे शर्म आ रही है। ऑटो इम्यून डिजीज़ में कहते हैं एंटीबॉडी अगेंस्ट एंटीजन जो होता है ना वो आ जाती है। एंटीबॉडी अगेंस्ट एंटीजन जो होता है ना वो आना शुरू हो जाती है, जो कि इन्फ्लामेशन की वजह बन जाती है। या फिर वो कह रहे ऑटो इम्यूनिटी के अंदर कुछ टाइम में हाइपर सेंसिटिविटी का आपने नाम सुना होगा। तो वो भी हाइपर सेंसिटिविटी में क्या होता है, वो थोड़ा फट से बन जाते हैं बॉडी के ऊपर, यूँ समझ लें आप। तो वो भी एक इन्फ्लामेशन का है। इन्फेक्शन, नेक्रोसिस, फॉरेन बॉडी जिसके अंदर यूरेट क्रिस्टल, कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल, लास्ट पे इम्यून रिएक्शन, ये चार जो है ना वो बेसिक काज हैं इन्फ्लामेशन के। क्या होगा? रिसेप्टर के ऊपर हम चलते हैं। ओके जी, थोड़ा सा मैं रिसेप्टर ऑफ एंडोथीलियम को यहीं पे वो उसने भी बात की है। मतलब जो रिसेप्टर हैं एंडोथीलियम के, उसके अंदर वो कह रहा है क्या होता है कि हमारे पास टूल लाइक रिसेप्टर होते हैं। लास्ट मैंने जो है ना वो इम्यूनिटी वाली चैप्टर में अच्छी तरह पढ़ाया टूल लाइक रिसेप्टर क्या होते हैं। एंडोथीलियम के ऊपर जो है ना वो कह रहा है कि हमारे पास टूल लाइक रिसेप्टर्स होते हैं। कुछ जो होते हैं ना वो सरफे एंडोथीलियम की सरफेस के ऊपर होते हैं, ठीक है? और कुछ हमारे पास वो कह रहा है कि एंडोसोम्स जो होते हैं ना उनके पास होते हैं। वो क्या करते हैं? रिकॉग्नाइज करते हैं, ठीक है? माइक्रोब्स को टूल लाइक रिसेप्टर रिकॉग्नाइज करते, जो ही माइक्रोब आया ना टूल लाइक रिसेप्टर, ओह हमारा दोस्त आ गया, हमारा दुश्मन आ गया, तो इसको पकड़ के जो है ना वो खाना शुरू कर देंगे, वो फेगुर से टपाटप। एंडोसोम क्या करेंगे? ये जो है ना वो डायरेक्टली जो है ना वो इंजेस्ट करके ना उनको अपने अंदर हज़म ही कर लेंगे, यूँ कह लें। तो टू लाइक रिसेप्टर की अगर बेसिक लोकेशन मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, मैंने लास्ट चैप्टर की वीडियो में बताया था कि ये होते कहाँ पे हैं। फैगो साइटोटिक सेल्स के पास होते हैं टू लाइक रिसेप्टर। नंबर सेकंड पे डेंड्रिटिक सेल्स की जो होते हैं ना वो सरफेस के ऊपर होते हैं, ठीक है? और फिर वाल ऑफ द एंडोथीलियम जो होता है ना, एंडोथीलियम वाल, उनके पास जो होता है ना ये हमारे पास टू लाइक रिसेप्टर होंगे।